बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर्दी के मौसम में एक ख़ास मसला होता है कि सर्दी लगने की वजह से खांसी हो जाती है और काफ़ी तंग करती है। हर वक्त बड़ा हो या बच्चा हो वो खांसते रहते हैं। तो इसके लिए एक बेहतरीन दवा है होम्योपैथिक में, बल्कि 3 दवाइयों का ये मुरक्कब है जिसमें नेट्रम सल्फ है, नेट्रम म्योर है और मैग्नीशियम फोस। ये 3 दवाएं 3x में या 6x की ताकत में, या अगर ये ना मिलें तो 30 की ताकत में मिला के दिन में 3 से 4 दफ़ा ली जाएं तो इससे इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा और 1 से 2 हफ्ते के अंदर ये सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। और फिर इंशाअल्लाह उम्मीद है कि ये इतना जल्दी वापस नहीं आएगा। जिन लोगों ने इससे पहले भी मेरी मुख्तलिफ दवाइयाँ इस्तेमाल की हैं उनको पता है, और जिन्होंने नहीं की तो वो ज़रूर इस बात का ना सिर्फ तजर्बा करें बल्कि यकीन के साथ इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह उनको फ़ायदा होगा। चलें हाज़िर होते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।